जंगल के खुले मैदान में एक घोड़ा चल रहा था। अचानक उसकी पीठ पर बहुत सी चींटियां चिपक गईं। दर्द के कारण घोड़ा जोर जोर से चिल्लाने लगा और मदद के लिए पुकारने लगा। उसकी चीखें सुनकर उसका छोटा सा बच्चा घबरा गया। वह दौड़ते हुए रेस्क्यू टीम के पास पहुंचा और जैसे तैसे मदद मांगी। रेस्क्यू टीम तुरंत मैदान में आई। उन्होंने तेज दबाव वाले पानी से घोड़े की पीठ साफ की और धीरे धीरे चींटियां हटाकर उसके जख्मों का इलाज किया। जल्द ही घोड़ा दर्द से मुक्त होकर शांत हो गया।